दोस्तों बहुत सारे परीक्षाओं में सवाल पूछा जाता है कि हमारी जोड़ जो हड्डियों के बीच में जो जोड़ है उसमें कटर कटर की आवाज क्यों आती है। मैं इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा, आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों जितने भी जोड़ हैं, उंगलियों के बीच में जोड़ है, ये हाथ के बीच में जो जोड़ है, हमारे रीढ़ की हड्डी में भी जोड़ है, हम उठते बैठते हैं तो एक कटर कटर की आवाज आती है। क्यों आती है दोस्तों? क्या होता है, दो हड्डियों के बीच में एक कैविटी होती है, उस कैविटी को कहते हैं साइनोवियल कैविटी। उसमें एक लिक्विड भरा रहता है जिसको कहते हैं साइनोवियल फ्लूइड, और इसी साइनोवियल फ्लूइड में कार्बन डाइऑक्साइड होती है। और वो कार्बन डाइऑक्साइड जब भी फटती है तो जो है हमारे हड्डियों में कटर कटर की आवाज आती है। तो आप समझ गए होंगे कि हमारी हड्डियां क्यों चटकती हैं, क्यों कटर कटर की आवाज आती है।